डू यू डील मेडिसिन लाइक कफ सिरप इन योर वर्क प्लेस? क्या आपको पता है कफ सिरप बैंड है इंडिया में, और कफ सिरप एक्सपोर्ट करने के लिए जो रूल्स है उसमें अमेंडमेंट हुआ है। सो इस वीडियो से जुड़े रहिए टू नो मोर वाई कफ सिरप इज बैंड इन इंडिया एंड अमेंडमेंट मेड इन द एक्सपोर्ट ऑफ कफ सिरप। देखिए कुछ दिन पहले एक न्यूज़ आया था, एक फॉर्मर फार्मासिस्ट को अरेस्ट किया गया था आज़ादपुर में, क्योंकि वो 36,000 बोटल्स ऑफ कफ सिरप स्टोर किया था। अभी देखिए ये जो कफ सिरप था इसमें एक इंग्रेडिएंट है जो जिसका नाम है कोडीन फॉस्फेट। इसका नर्व के ऊपर बहुत ही बैड इफेक्ट है, इसीलिए इसको बैंड किया गया है इंडिया में। और वो फार्मासिस्ट जो था, फॉर्मर फार्मासिस्ट, वो एक कफ सिरप बैंड किया गया कफ सिरप को स्टोर किया था। तो अभी देखिए ऐसा भी बहुत न्यूज़ आ रहा है, कफ सिरप जो है मार्केट में उसका सेफ्टी एंड क्वालिटी अच्छा नहीं है। सो इसीलिए डायरेक्टरेट जनरल ऑफ फॉरेन ट्रेड जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में है, वो 22 मई 2023 में एक नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसमें ये कहा जा रहा है जो मैन्युफैक्चरर्स है कफ सिरप का, उसका सर्टिफिकेट ऑफ एनालिसिस होना चाहिए, और वो सर्टिफिकेट गवर्नमेंट अप्रूवल कोई लैब से होना चाहिए। सो ये 1 जून 2023 से मैंडेटरी है। और जो अप्रूवल लेबोरेटरीज है वो इनमें से हो सकता है, जैसे इंडियन फार्माकोपिया कमीशन जो गाजियाबाद में है, और सेंट्रल ड्रग्स लेबोरेटरी जो कोलकाता में है, और सेंट्रल ड्रग्स टेस्टिंग लेबोरेटरीज जो चेन्नई और मुंबई में है और हैदराबाद में है, और रीजनल ड्रग्स टेस्टिंग लेबोरेटरीज जो चंडीगढ़ और गुवाहाटी में है, और कोई भी स्टेट एक्रीडिटेड NABL लेबोरेटरी हो सकता है। अभी देखिए जो ऑनरेबल मिनिस्टर मनसुख मंडाविया कहा है, जो CTSCO एंड स्टेट लाइसेंसिंग अथॉरिटीज़ है वो दोनों जॉइंटली इंडस्ट्री को विजिट किया था, कफ सिरप जो मैन्युफैक्चरर्स है। सो उनमें विजिट करने के बाद 143 ऐसा फार्मास्यूटिकल कंपनीज को शो कॉज नोटिस दिया गया है, क्योंकि वो वायोलेट कर रहा था रेगुलेटरी स्टैंडर्ड्स को। और उसके साथ 40 ऐसे कंपनी को स्टॉप करने के लिए कहा है कफ सिरप प्रोडक्शन को, क्योंकि उसमें कॉम्प्लायंस जो है मे बी CGMP और अदर कॉम्प्लायंस वो फुलफिल नहीं कर रहा था। और ऐसे 21 इंस्टेंसेस है जिसमें वार्निंग लेटर दिया गया है, क्योंकि उसमें जो रेगुलेटरी स्टैंडर्ड वो मेंटेन नहीं हो रहा था। ऐसे करके 66 प्रोडक्ट हो सकता है, और सेक्शन में वो कैंसिल किया एंड प्रोडक्शन को सस्पेंड करने के लिए कहा है। और उसके साथ एक FIR भी हुआ है, जिसमें 3 पर्सन को अरेस्ट किया गया है एज पर ड्रग्स रूल्स 1945, क्योंकि आपको पता है जो ड्रग्स मैन्युफैक्चरिंग सेल और डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट 1940 मेंटेन करने से होता है, और अगर नहीं मेंटेन किया तो उसका जो रूल्स है 1945 उसके द्वारा उसको पनिशमेंट दिया जा सकता है। अभी कंक्लूजन में क्या कह सकता है, CTSCO एंड स्टेट लाइसेंसिंग अथॉरिटी ये दोनों जॉइंटली जो इंस्पेक्शन कर रहा है उसके हिसाब से फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री का जो स्टैंडर्ड है और सेफ्टी है वो अपलिफ्ट होने में हेल्प कर रहा है, क्योंकि ये जो इंस्पेक्शन हो रहा है उसका हिसाब से अगर नहीं मिल रहा है तो उसको पनिशमेंट दिया जा रहा है। सो एक बहुत ही अच्छा कोलाबोरेटिव वर्क ये होने जा रहा है हमारा जो कफ सिरप यूज़ कर रहे हैं हमारे लिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।